7-8 साल पहले जब विचार आया था कि मशीनें गायब होती जा रही हैं, तो इन्हें संग्रहित किया जाए ताकि एक आने वाली पीढ़ी के लिए एक अच्छा संदर्भ बने। जो आज मोबाइल और कंप्यूटर पे जो जनरेशन है वो उनको मालूम हो कि ये इस तरह से डेवलप होते होते ये टेक्नोलॉजी टाइपराइटर से चल के यहाँ आई है। और अगर ऐसा कहें कि टाइपराइटर अपने मोबाइल का जो बाप है वो टाइपराइटर ही है। एक मशीन है जो तोशिबा का मशीन है 1945 का। इसके अंदर एक विशेषता ये है कि ये इसमें कार्बन कॉपी नहीं होती है और एक रोल से जो फॉन्ट है और लैंग्वेज है वो सिलेक्ट होती है। उसके अंदर चाइनीज़ है, जापानीज़ है और इंग्लिश है। एक कोरोना नाम की मशीन भी है आपके पास, उसकी क्या खासियत है? जी, कोरोना ये एक पोर्टेबल मशीन है और ये 1913 का मशीन है। और ये अधिकतर जो ऐसी जगह जहाँ फौज में रिपोर्टिंग होती थी फील्ड से, वहाँ पर प्रयोग में ज़्यादा लाई गई है। मर्सिडीज जो कार बनाते हैं उनकी एक मशीन है, 1920 की मशीन है। उसके अलावा ओलिवेटी मशीन है जो हिंदी मशीन है, और हिंदी फॉन्ट में जो इटली से बन के आई है। इसी तरह से एक रॉयल मशीन है जिसके अंदर 1920 का मशीन है और बेल्जियम ग्लास उसके अंदर लगाया है। इसी तरह से ब्रेल शॉर्ट हैंड के लिए मशीन है जो भारत की बनी हुई है।